Hello everyone, welcome to my YouTube channel ipsita.mghosh. So here I am back with another unboxing video. So this is the product that I have purchased from Amazon. So ये product मैंने Amazon से purchase किया है. So मैं भी बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ मैंने ख़रीदी है Amazon से. So मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी. So here I'll cut the packet and I'll show you what I have purchased from Amazon. So stay tuned. सो हियर आई एम कटिंग द पैकेट. यहाँ पे मैं पैकेट को भी कट कर रही हूँ. सो आप देख सकते हैं मैंने क्या ऑर्डर किया है. सो वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा. सो यहाँ पे मैंने पैकेट को कट कर दिया है. सो लेट्स सी व्हाट्स इनसाइड. सो हियर इट इज़. सो इट्स अ selfie stick that I have purchased from Amazon. So the brand is King One brand, and it's Fill Light selfie stick. So it's we can connect it to with Bluetooth. It's LED supplementary illumination lamp is also there. High grade aluminum steel. It has a charging cable. It has LED fill light LED. It has tripod stand. And the specifications of this product is it is adjustable, it is wireless, it can be adjusted to any direction, it's wireless, it is portability, and 360-degree rotation. Phone clip is also there. So now I'm opening the box. यहाँ पे मैं बॉक्स का भी ओपन कर रही हूँ और आपको दिखाऊंगी ये छोटू सा प्रोडक्ट कैसा है दिखने में, लेकिन काम बहुत बड़ा कर देगा. ये सेल्फी स्टिक का भी काम करेगा और ट्राइपॉड का भी काम करेगा. सो ये मैंने बहुत सर्च करने के बाद ये प्रोडक्ट ढूंढ के निकाला है अमेज़ॉन से, फिर मैंने परचेज़ किया. अगर आपको ये प्रोडक्ट अच्छा लगा होगा तो इसका मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूँगी, आप वहाँ पे जाके ये परचेज़ कर सकते हैं. सो हियर इट इज़. सो दे हैव सेंड मी वन कंग्रेचुलेशंस कार्ड. सो मैंने अमेज़ॉन से जो ये प्रोडक्ट ख़रीदा है उसके लिए इन लोगों ने कॉन्ग्रेचुलेशंस कार्ड भेजा है मुझे. सो दिस इज़ इट. और अभी इसमें क्या क्या है बॉक्स के अंदर वो मैं दिखा रही हूँ. दिस इज़ अ चार्जिंग केबल एंड द मेन प्रोडक्ट. एंड दिस इज़ अ मैनुअल. सो इसको फिट कैसे करते हैं वो ये इस मैनुअल में लिखा हुआ है. इसको अभी एडजस्ट कैसे करना है वो सारा कुछ इस मैनुअल में दिया हुआ है. लेकिन इसका भी एक लॉन्ग वीडियो आएगा. इसका भी एक मैनुअल वीडियो मैं बनाऊंगी ताकि आप लोगों को इजी हो समझने में और आप लोग इजीली इसको इंस्टॉल कर सकें.